सब्सक्राइब कीजिए बर्ड्स हेल्थ एंड ब्रीडिंग टिप्स को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आप मेरी वीडियोस देख सकें सबसे पहले। हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अरमान और मैं आपको वेलकम करता हूं बर्ड्स हेल्थ एंड ब्रीडिंग टिप्स में। व्यूवर्स, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आप रेड आइज़ मैक्सिमम चिक्स ब्लैक आइज़ के साथ कैसे ले सकें ये है। आज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि आप रेड आइज़ और ब्लैक आइज़ की ऐसी कौन सी पेयरिंग करें जिससे आपको रेड आइज़ चिक्स निकलें, क्योंकि आप जानते हैं फ्रेंड्स, रेड आइज़ चिक्स की डिमांड ब्लैक आइज़ बजरी से ज़्यादा है। इसलिए अगर आप रेड आइज़ चिक्स की ब्रीड लेंगे कि जैसे आपको ब्लैक आइज़ में से रेड आइज़ चिक्स निकलेंगे तो आपका फ़ायदा भी होगा और उसके अलावा आपकी इनकम भी अच्छी होगी। आपको मैं बताता हूँ कि आप रेड आइज़ चिक्स ब्लैक आइज़ में से कैसे निकालें। आप फ्रेंड्स ये वीडियो एंड तक देखिएगा क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जितने भी नए शौकीन हैं जिनको इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है, मुझे उम्मीद है उनको मैं आज बहुत ही नॉलेज प्रोवाइड करूँगा और उनको एंड पे मैं प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मेरी पेयरिंग का क्या रिज़ल्ट आया है, और उस प्रूफ के साथ ही आज की ये हमारी पूरी वीडियो होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी पेयरिंग रेड आइज़ का मेल और रेड आइज़ की फ़ीमेल है तब तो आप जानते हैं कि सारे चिक्स रेड आइज़ आएंगे और ये बहुत ही कॉमन पेयरिंग है जो ज़्यादातर लोग करते हैं। इसके अलावा जो पेयरिंग्स है फ्रेंड्स, वो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप रेड आइज़ चिक्स कैसे ले सकें। फ्रेंड्स, अगर आप रेड आइज़ मेल के साथ ब्लैक आइज़ की फ़ीमेल लगाते हैं तो आपको एवरेज में आधे चिक्स रेड आइज़ ही मिलेंगे और आधे ब्लैक आइज़ मिलेंगे। जो मेल है रेड आइज़, उसकी ब्लड लाइन ब्लैक आइज़ फीमेल के साथ जुड़ने की वजह से फ्रेंड आधे चिक्स रेड आइज़ हो जाएंगे और इनमें से अगर वो 5 अंडे दे रहा है फीमेल तो हो सकता है कभी 2 चिक्स रेड आइज़ निकलें, कभी 3 निकलें, कभी 1 निकले। ये इस पेयरिंग में ऐसे ही होता है। जितने चिक्स रेड आइज़ निकलते हैं उनकी गारंटी नहीं होती कि अगली दफ़ा भी उतने ही रेड आइज़ निकलेंगे। कभी 2 निकल आते हैं, कभी 1, कभी 3, इसकी ऐसे ही एवरेज रहती है फ्रेंड्स। इसके अलावा जो दूसरी पेयरिंग है वो मैं आपको बताता हूँ। आपने सुना होगा फ्रेंड्स कि जब ब्लैक आइज़ को रेड आइज़ की फ़ीमेल के साथ लगाया जाता है ब्लैक आइज़ के मेल को, तब जो भी मेल्स निकलते हैं उनकी पेयरिंग से वो रेड आइज़ के स्प्लिट कहलाते हैं। वो रेड आइज़ के स्प्लिट फ्रेंड्स होते तो ब्लैक आइज़ हैं, लेकिन उनका हमें बहुत ही फ़ायदा होता है क्योंकि वो आगे जाके हमें ब्लैक आइज़ में से रेड आइज़ निकाल के देते हैं। जैसे कि अगर ब्लैक आइज़ का मेल है और वो रेड आइज़ का स्प्लिट है तो वो ब्लैक आइज़ होने की वजह से भी और स्प्लिट होने की वजह से अगर हम उसे रेड आइज़ के साथ लगाएंगे तो वो रेड आइज़ बच्चे निकालेगा। ये पेयरिंग फ्रेंड्स मेरे पास है और मैं आपको वीडियो के एंड पे इसको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि अगर आप रेड आइज़ के स्प्लिट को रेड आइज़ फीमेल के साथ लगाते हैं तो आपके पास रेड आइज़ चिक्स भी निकलते हैं और उसके अलावा आपके पास बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। और फ्रेंड्स, मेरे मुताबिक ये पेयरिंग बहुत ही अच्छी है कि आप रेड आइज़ का स्प्लिट मेल लें और उसके साथ रेड आइज़ की फ़ीमेल लगाएं। इससे फ्रेंड्स होता क्या है मैं आपको डिटेल में वो भी बता देता हूँ। इससे ब्लड लाइन भी बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाती है फ्रेंड्स चिक्स की रेड आइज़ के, और इसका ये फ़ायदा है कि आप ब्लैक आइज़ में से रेड आइज़ चिक्स ले लेते हैं। और अगर फ्रेंड्स आपके इनमें से भी जो ब्लैक आइज़ चिक्स निकलते हैं वो मेल निकल आते हैं, उनमें से जो वो रेड आइज़ के स्प्लिट होंगे। इस पेयरिंग का इसलिए बहुत फ़ायदा है क्योंकि जितनी दफ़ा भी आगे ये चिक्स निकालेंगे बेशक ब्लैक आइज़ होंगे, जो उनमें से मेल होंगे वो रेड आइज़ के स्प्लिट होंगे। उनको आप आगे जितनी भी रेड आइज़ फीमेल के साथ लगाएंगे तो आपका ऐसे ही सर्कल चलता रहेगा और आपको रेड आइज़ चिक्स निकलते रहेंगे। इसके अलावा फ्रेंड, रेड आइज़ के अगर स्प्लिट को आप ब्लैक आइज़ के साथ लगाते हैं फीमेल के साथ तो ये पेयरिंग मेरे मुताबिक अच्छी नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स इस पेयरिंग में आपको बहुत ही कम चांस होते हैं कि रेड आइज़ के चिक्स निकलें। बहुत कम 2-3 ब्रीड्स में कभी एक दफ़ा रेड आइज़ का एक आधा चिक्स निकल आता है, कभी वो भी नहीं निकलता। और इसमें आपको ये भी नहीं पता चलेगा कि जो बाकी मेल्स हैं वो रेड आइज़ के स्प्लिट हैं भी या नहीं, या कॉमन है नॉर्मल।
इसलिए फ्रेंड्स ये पेयरिंग मेरे मुताबिक अच्छी नहीं है। और दूसरी जो मैंने इससे पहले आपको पहली पेयरिंग बताई थी कि रेड आइज के मेल के साथ ब्लैक आइज की फीमेल, वो पेयरिंग भी फ्रेंड्स मेरे मुताबिक इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि जो उसके ब्लैक आइज चिक्स होंगे वो स्प्लिट नहीं होंगे। स्प्लिट सिर्फ तब होते हैं जब आप ब्लैक आइज के मेल को रेड आइज की फीमेल के साथ लगाएं, उसके जो मेल निकलेंगे रिजल्ट में चिक्स वो स्प्लिट होते हैं। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो समझ आ रही होगी। फ्रेंड्स ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप वीडियो को जब रिवाइंड करके बार बार देखेंगे तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आपको समझ आ जाएगी। अगर आपको एक दफ़ा मेरी ये वीडियो ध्यान से देखने के बाद समझ आ जाएगी तो आप देखिएगा फ्रेंड्स आप कितना फ़ायदा हासिल करेंगे इस वीडियो से। मैंने ये इम्प्लीमेंट करके देखा है फ्रेंड, मेरे पास रेड आइज़ का स्प्लिट मेल है और उसके साथ मैंने रेड आइज़ की फ़ीमेल लगाई है। इस टाइम फ्रेंड्स उसने 5 बच्चे निकाले हैं, जिसमें से 2 माशाल्लाह रेड आइज़ हैं और बाकी ब्लैक आइज़ हैं। आपको मैं वो पेयर की तरफ लेके चलता हूँ और आपको मैं प्रूफ के साथ दिखाता हूँ कि ये पेयरिंग करने पे क्या रिज़ल्ट आता है। तो आइए फ्रेंड्स चलते हैं उस पेयर की तरफ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पेयर है मेरा, रेड आइज़ का स्प्लिट मेल है और इसके साथ रेड आइज़ की फ़ीमेल है। आपको मैं इसका रिज़ल्ट दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये रेड आइज़ की फ़ीमेल है। ये बाहर ये देखें, ये फीमेल है और ये सामने रेड आइज़ का स्प्लिट मेल है। इसकी आपको अब मैं प्रोग्रेस दिखाता हूँ फ्रेंड, जो आपको देख के बहुत ही खुशी होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, एक पीस इसने ये देखिए ग्रीन बजरी टाइप निकाल दिया है। और ये देखिए आपको मैंने जो वीडियो बताई है फ्रेंड्स, वो मैंने अपने तजर्बे से बताई है। मैंने ये एक्सपेरिमेंट कर लिए हुए हैं, इसलिए मैंने आपको बताई है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना खूबसूरत रेड आइज़ का चिक निकला है। और देखिए फ्रेंड्स, एक मेरे पास ये रेड आइज़ निकला है माशाल्लाह। ये देखिए कितने खूबसूरत फ्रेंड चिक्स हैं। और बाकी ये देखिए 2 ब्लैक आइज़ हैं। आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स कितने माशाल्लाह प्यारे चिक्स हैं। और रेड आइज़ का स्प्लिट और रेड आइज़ की फ़ीमेल है, उसने 2 चिक्स रेड आइज़ और 3 ब्लैक आइज़ निकाले हैं। आप ये पेयर एक दफ़ा दोबारा देख सकते हैं। ये देखिए ये पेयर है फ्रेंड्स, और ये मेरा माशाल्लाह बहुत ही अच्छा पेयर है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियोज़ बनाता रहूँ तो फ्रेंड्स मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही न्यू टॉपिक्स पे वीडियोस बनाता रहूं और आपके लिए इन्फॉर्मेशन लाता रहूं। उम्मीद है फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, क्योंकि मुझे फ्रेंड्स आपसे बस हौसला चाहिए कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे हौसला मिल सके और मैं ऐसे ही नई वीडियोस बनाता रहूं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए फ्रेंड्स अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।